सुकून का जंगल। रूहान एक शहर में रहता था, एक ऐसा शहर जहां हर वक्त भाग दौड़ होती थी। लोग सुबह से शाम तक अपने कामों में उलझे रहते और जिंदगी एक दौड़ बन चुकी थी। रूहान भी इसी दौड़ का हिस्सा था। हर रोज एक नई फिक्र, एक नया प्रेशर। कभी काम, कभी लोगों की उम्मीदें और कभी अपने ही ख्यालात उसके दिल और दिमाग को बेचैन रखते। एक शाम जब वो शहर की भीड़ भाड़ से थककर अपने कमरे में आया तो उसने खिड़की से अंधेरा छाता हुआ देखा। आसमान पे चांद निकल आया था, लेकिन शहर की रोशनियों ने उसकी रोशनी को छुपा दिया था। उस वक्त रूहान ने सोचा, आखिर मैं किस चीज के पीछे भाग रहा हूँ? क्या मुझे सुकून चाहिए या सिर्फ एक सफलता का धोखा? उस रात उसने फैसला कर लिया। अगले ही दिन सब कुछ छोड़कर वो जंगल की तरफ निकल गया, एक ऐसे सफर पर जहां ना कोई मंजिल थी, ना कोई रास्ता। बस तलाश थी सुकून की, खुद की और जिंदगी के असल मायने की। जंगल पहुंचते ही रूहान को सब कुछ अजनबी लगा, लेकिन अजीब तरह का अपनापन भी था। हवा में खुशबू थी मिट्टी की, पेड़ों का साया था और परिंदों की चीख में जिंदगी की एक नई आवाज थी। उसने एक छोटी सी झोपड़ी बनाई, एक नाला के पास। हर सुबह वो सूरज के साथ उठता और हर शाम को तारे जिन कर सोता। धीरे धीरे जंगल उसका दोस्त बन गया। वो पेड़ों से बात करता, नदियों से राज शेयर करता और हर नई फिजा में एक नया सुकून पाता। शहर की बेचैनी अब सिर्फ एक धुंधली याद थी। अब उसके पास वक्त था अपने लिए, अपने ख्यालों के लिए और जिंदगी के असली एहसास के लिए। एक दिन जंगल में एक छोटी सी लड़की आई, खो गई थी। रूहान ने उसकी मदद की, यूज रास्ता दिखाया और वापस उसके घर तक छोड़ा। उस लड़की ने जाते वक्त कहा, आप जैसे लोग अब मिलते नहीं। आप में शायद जंगल का सुकून है। रूहान मुस्कुराया, क्योंकि अब वो जान गया था, सुकून किसी जगह में नहीं बल्कि इंसान के अंदर होता है। जंगल ने सिर्फ उसके अंदर की आवाज को जिंदा किया था। वक्त गुजरता गया और लोग जंगल के उस संतोष बाबा के बारे में सुनने लगे, जो पहले शहर का एक ताक हुआ इंसान था और अब जंगल का एक खुशहाल रूहान। रूहान ने कभी वापस नहीं देखा, क्योंकि अब उसका रास्ता सुकून का था और सुकून उसके साथ चलता था, हर पेड़, हर हवा और हर खामोशी में। अगर आप चाहें तो मैं इस कहानी को और भी ज्यादा डिटेल या ड्रामाटाइजेशन के साथ लिख सकता हूं, या इसे एक बच्चों के लिए या फिलोसॉफिकल एंगल में बदल सकता हूं। बताइएगा।